है मोहम्मद शरीफ अंसारी का आशियाना। ये है उनका छोटा सा रोजगार। कुछ कहना चाहेंगे आप? कुछ कहना चाहेंगे? बेचारे, भगवान इनकी मदद करे, इनकी ज़बान देने में मदद करे। मैं भोलेनाथ से प्रार्थना करूंगी कि इसकी ज़बान जल्दी से लौट आए। ये इनके प्यारे प्रिय मित्र कपिल देव आर्य, जो पेशे से राइटर और बहुत अच्छे न्यूज़ रीडर प्रेस वाले हैं।